अल्लाह की बनाई इन पक्षियों की आवाज से सुनकर आप या तो हंसेंगे या डर के मारे भाग जाएंगे। नंबर 1 पीहा। इसकी आवाज को स्लो मोशन में करने पर ऐसा लगेगा जैसे कोई एम्बुलेंस या पुलिस की गाड़ी हो। नंबर 2 व्हाइट बिलबर्ड। ये अगर किसी शेर में जाकर आवाज लगाए तो शेर के लोगों की रूह कांप जाए, क्योंकि इसकी आवाज बिल्कुल वार्निंग सायरन की तरह है। नंबर 3 कैसोवेरी, जिसकी आवाज बिल्कुल किसी रॉयल एनफील्ड जैसा है। बेशक अल्लाह जबरदस्त बनाने वाला